आवाज आनी चाहिए। ओके जी, वेलकम बैक माय डार्लिंग। ये बकरी ये बकरी के कान दी मंडी लगी है लाल। ये भाई काश मैं जवाब दे सकती। कराए अच्छा जी, वीर वीर नहीं वीर है। चले चले। नहीं यार मजे की नहीं आ रही। क्या मतलब आपको फील करा के? फील आनी चाहिए, बकरी है, कोई प्रॉपर बकरी है। अच्छा फील। उन्होंने मुझे भी नहीं बोला। ठीक है। यार वैसे कुर्बानी के लिए रेडी बकरी अच्छी है, प्यारी है, देख ले जरा। नींद उठा रही, सो गए थे। 10 दफा हो गया, ठीक है। 10 दफा हो गई। लेला बन गया यार ये कैसी आवाज निकलने लग गई है। हेलो एग्जैक्टली। लेला बन गया। 15 हुई। मैं बोल रहा हूँ 20 दफा हो गया, ठीक है। हाँ 20 दफा 20 टाइम्स मैम। मजा आ रहा है। नहीं और नहीं, बस नहीं अब है, हमारे मैंने पास कुछ भी नहीं है। ओए ओए यहीं से उठा दिया। देखो ना तेरी या प्यारी बकरी के वजह से क्या है। 20 टाइम्स हो गए, 10 दफा रह गए, ठीक है। जी हाँ जी हाँ सालिम बात भी नहीं करते। हम दो जरूर है, आपने नहीं है, सही है जी। अपनी वाली नॉर्मल खेलेंगे। नहीं जी, अब नॉर्मल खेलेंगे। की गल हुई। हाँ वो बात ही कोई करती नॉर्मल नहीं है। तो आप भी नहीं देती कोई ढंग से। अच्छा अच्छा खेले चले। लड़ गया कुछ घर वाले बकरी को कुछ घर वाले उठ के आ जाए। Done. मजा आया, बहुत मजा आया। किसी को ये बकरी पसंद है ना, बता दो, हम ईद के लिए कुर्बानी के लिए बुक कर लेते हैं। हाय ब्रोकन, ये बकरी नॉट अवेलेबल फॉर एनीवन। आपने कुर्बान करनी है, आप पे हुक्म कर। ना यार